ने फरमाया कि मैं कुरान मजीद की एक ऐसी आयत जानता हूं, अगर तुम्हें मालूम हो जाए, लोग उसको थाम लें, उसको पकड़ लें, उस पे अमल पैरा हो जाएं, तो फरमाया कि वो एक आयत ही उनकी पूरी जिंदगी के लिए काफी है। अल्लाह अकबर। और वो आयत क्या है? हुजूर ने बताई। वो आयत ये है, वमन यत्तकिल्लाह यजअल लहू मखरजा व यरज़ुकुहु मिन हैसु ला यहतसिब, कि जो अल्लाह से डरता है, अल्लाह उसके लिए रास्ते खोल देता है और उसको वहां से रिस्क देता है जहां से उसे गुमान भी ना हो।